नमस्कार, आप सभी का स्वागत है वीवीएल न्यूज पर। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। लोकल ट्रेन पर कोरोना की दूसरी लहर कम होती हुई देखकर मुंबई का लगातार ये सवाल पूछ रहे थे कि मुंबई की लाइफलाइन कही जाने वाली मुंबई लोकल कब शुरू होगी। जवाब में राज्य के सामाजिक कल्याण मंत्री विजय वडेट्टीवार ने साफ कह दिया है कि जब तक कोरोना खत्म नहीं हो जाता तब तक लोकल शुरू नहीं होने वाली है। इस वक्त एक बड़ी खबर वीवीएल न्यूज पर, यानी अब आम यात्रियों के लिए मुंबई लोकल शुरू होने का इंतजार अब और आगे बढ़ गया है। इस वक्त एक बड़ी खबर वीवीएल न्यूज पर, कैबिनेट मंत्री विजय वडेट्टीवार ने कहा कि राज्य में कोरोना गया नहीं है, कुछ जिलों में अभी भी कोरोना की स्थिति चिंताजनक बनी हुई है। इस वक्त एक बड़ी खबर, लगातार बने रहे ऐसे लेटेस्ट न्यूज के लिए वीवीएल न्यूज पर।